ओडिशा को भिजाइब डबल लघुचाप 3 दिन भिजिब सारा ओडिशा बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा संभावना। ओडिशा को भीषण भाव में भिजाइब डबल लघुचाप। पश्चिम बंगोपसागर में सक्रिय लघुचाप प्रभाव में वर्षा हेउथबा बेले आज केंद्रीय बंगोपसागर में सृष्टि हेबो आउ गोटे लघुचाप क्षेत्र। यार प्रभाव में आज राज्य में वर्षा हेबार संभावना रही। तेज ओडिशा रे 3 दिन वर्षा हेबा नै संभावना रहितबा बेले दक्षिण ओडिशा रे प्रबल वर्षा हेबार संभावना रहितबा बेले किछि जिल्ला रे बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। तेबे भीषण वर्षा नै आज मालकानगिरी जिल्ला को जारी होइछि ऑरेंज वार्निंग। सेहिपरि प्रबल वर्षा नै गजपति, रायगड़ा, नवरंगपुर और कोरापुट जिल्ला को पाणीपाग विभाग येलो वार्निंग जारी करछि। एसबु जिलार गोटे दुईटी स्थान में 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर जाए वर्षा हेबार संभावना रही। बाकी 25 जिले में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा पवन हेबा नै आकलन करिछि पाणीपाग विभाग। किछि जिले में पवनर बेग घंटा प्रति 30 ରୁ 40 और केते स्थान में 40 ରୁ 50 किलोमीटर रही पारे बोली आकलन करिछि पाणीपाग विभाग। अन्यपटे आसंता काली अधिक रहिबो वर्षा और पवनर प्रभाव। सेहिपरि काली प्रबल रु अति प्रबल वर्षा पई रायगड़ा और कोरापुट को ऑरेंज वार्निंग एवं उत्तर और उपकूल ओडिशार 9टी जिला को येलो वार्निंग जारी होइछि। केंद्रीय बंगोपसागर में सृष्टि हेबाकु थिबा लघुचाप आसंता काली सुद्धा घनीभूत होई अवपात रे परिणत होई पारे। यह 27 सुद्धा दक्षिण ओडिशा और उत्तर आंध्र अतिक्रम करि पारे। तेबे अपरपक्षे 28 जाए मत्स्यजीवी को समुद्र को जीवाको बारण करा जायछि। ब्यूरो रिपोर्ट हिरांचल लाइव। तेबे एभली किछि गुरुत्वपूर्ण खबर देखिबाकू चाहंती आम चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करନ୍ତୁ।